Dear parents, how are you? Hope you all are fit and fine. Now we are providing you practice worksheet of periodic test 2, which will be held in the month of July. So, for that, their syllabus is in English, A, E and I vowel words. जो हम प्रैक्टिस वर्कशीट समर ब्रेक के लिए दे रहे हैं उसके लिए आपको बच्चों को सबसे पहले सिखाना है इंग्लिश अल्फ़ाबेट में 2 टाइप के लेटर्स होते हैं, वावल्स एंड कॉन्सोनेंट्स. इन इंग्लिश देयर आर 5 वावल्स, ए, ई, आई, ओ एंड यू, और बाकी के सारे लेटर्स को हम कॉन्सोनेंट्स कहते हैं जो 21 होते हैं. अब हम इन्हें वॉवल की साउंड को ठीक से बोलना सिखाएंगे. जैसे कि ए वॉवल सेज ए, इसमें हमारा मुंह बड़ा खुलता है. अगर आपको इसकी आवाज़ बोलने में प्रॉब्लम हो रही है तो आप ए साउंड के कुछ वर्ड्स को बोल कर देखिए. ए एप्पल, ए एंट, ए एक्स, ए एरोप्लेन, ए एलिगेटर. आपने देखा, इसमें मुंह को ज़्यादा बड़ा खोलना है. अब हम उन्हें सेकंड वॉवल सिखाएंगे. ई सेज ए. इसमें आपको मुंह को ज़्यादा नहीं खोलना है, बहुत छोटा बोलना है. अपने चिन को ज़्यादा ड्रॉप डाउन नहीं करना है, बहुत छोटा मुंह खोलना है. ई सेज ए. इसकी साउंड की ज़्यादा प्रैक्टिस करने के लिए आपको इसके कुछ वर्ड्स बोलने की प्रैक्टिस करनी होगी. जैसे ए एलिफेंट, ए egg, a elbow, a envelope, a engine. It's not engine, a engine. ओके, जैसे ही आप ये बोलेंगे तो आपको पता चलेगा कि इसमें आपको माउथ को ज़्यादा बड़ा नहीं खोलना है. अब आपको थर्ड वॉवल सिखाना है. आई सेज ई. दोनों वॉवल की आवाज़ ऊपर की तरफ जाती है, लेकिन आई वॉवल की आवाज़ टंग के पीछे व नीचे की तरफ महसूस होती है और इसमें मुंह ज़्यादा बड़ा नहीं खोलना है. आप इसे बोलेंगे ई, जैसे आप छोटी ई बोलते हैं. आप इसे ई, बड़ी ई की तरह नहीं बोलेंगे. अब इसके कुछ वर्ड्स बोलकर हम प्रैक्टिस करते हैं. जैसे ई इग्लू, ई इंडिया, इंडिया नहीं होता. ई इगुआना, ई इंक, इंक नहीं होता. ई इंसेक्ट, इंसेक्ट नहीं होता. तो आपको सिखाना है कि ई, छोटी ई की आवाज़ करनी है, बड़ी ई की साउंड नहीं बोलनी है. लेट्स मूव ऑन टू आवर नेक्स्ट वॉवल, ओ वॉवल. ओके, ओ सेज ऑ. इसमें आपके लिप्स की शेप सर्कल में हो जाएगी, जैसे ऑ ऑ. चलो अब इसके कुछ वर्ड्स बोल के देखते हैं. ऑ ऑ octopus, ostrich, ox, otter, orange. आपने देखा, इसमें लिप्स की पोजीशन राउंड सर्कल की तरह हो जाती है. नाउ लास्ट वॉल, यू सेज अ. यू सेज अ. ये बहुत ही आसानी से बोला जा सकता है. इसके कुछ वर्ड्स हम बोलकर देखते हैं. umbrella, up, umpire, uncle, upstairs. आई होप अब आप लोगों को सारे वाउल्स की साउंड अच्छे से बोलना आ चुकी होगी. ऐसे ही आप अपने बच्चों को भी गाइड करेंगे. जब बच्चों को 5 वाउल साउंड क्लियर हो गया है तो डेली उन्हें समर ब्रेक में आप लोग कॉन्सोनेंट एंड वाउल्स को ब्लेंड करके पढ़ना सिखाएंगे. अब उसमें आप इन्हें सिखाएंगे. बी सेज ब, ब एह ब, ब एह ब, ब ई बी, ब अ ब, ब अ ब. इसमें सिर्फ आपको एक स्पेलिंग रूल साथ में ही सिखाना है. सी जब भी ई के साथ होता है और आई के साथ होता है तो कभी भी क नहीं बोलता, स बोलता है. एस की साउंड ले लेता है. तो हम कैसे रीड करेंगे? क ए ख, ख ए से, ख ई
सी, जैसे पेंसिल में होता है ख औ ख, ख अ ख। तो सिर्फ बच्चों को 2 साउंड्स इसमें टफ लगती हैं, ई और आई के साथ। सी कभी क नहीं बोलता, अपनी सॉफ्ट साउंड स बोलता है। ऐसे ही आप जी में सिखाएंगे ग ए ग, लेकिन जी भी ई और आई के साथ कभी कभी ज साउंड करता है। जी ई जै, जी आई जी, जैसे जिराफ एंड जैम। ओके, बाकी कोई लेटर परेशान नहीं करता। ग औ ग, ग अ ग, इस तरीके से आपको इनको लेटर ब्लेंडिंग सिखानी। और क्यू कभी भी अकेला नहीं आता, हमेशा यू के साथ आता है। तो क्यू यू से क्वा, क्वा ए क्वे, क्वा ए क्वे, क्वा ई क्वे, क्वा ओह क्वा, क्वा। ओके, तो किसी भी साउंड में प्रॉब्लम नहीं होने वाली है, बस एक सी एंड जी ही आपको उन्हें अच्छे से लर्न करवाना है। इसके अलावा मैं एक चीज़ और बताना चाहती हूँ कि मैंने एक्स की साउंड क्स लिखी हुई है, लेकिन क्स साउंड कभी भी बिगनिंग में नहीं आती। अगर आप ध्यान से सुने, ब ऑक्स, बॉक्स, फॉक्स, हर वर्ड में लास्ट में आती है, लेकिन यहाँ पर बच्चों के लिए लिखी गई है, बट साउंड कभी भी बिगनिंग में नहीं आती है। आप इसे हटा भी सकते हैं या फिर इसे आप लास्ट में बताएंगे। जब भी एक्स वॉल्स के साथ आता है तो ज साउंड करता है, ओके, कभी भी ये बिगनिंग फेस में नहीं आती है, तो आप इस साउंड को हटा भी सकते हैं बच्चों को बताने के लिए।